हेलो दोस्तों, आर्या कॉलेज में अभी लेटेस्ट यानी कि जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा ली जा रही थी साथ जो घटना घटी है उसकी सारी जानकारी मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहता हूं। और आलोक राज भी जो कि वहां से सेकंड पारी में ही निकल चुके थे, वो वापस से आर्या कॉलेज में क्यों आए और बच्चों की एग्जाम उन्होंने दोबारा क्यों करवाई, इसके बारे में सारी जानकारी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ दोस्तों। तो देखिए क्या होता है। तो उसमें फर्स्ट सेकंड पारी के अच्छे से स्किल टेस्ट हो गई है, जिसमें थर्ड पारी का जब स्किल टेस्ट हो रहा था, जब वॉइस बोली जा रही थी, डिक्टेशन बोली जा रही थी, तो उसमें कुछ भी ऐसा समझ में नहीं आ रहा कि जो शब्द इन्होंने सही तरीके से बोला हो। वो समझ नहीं आ रहे थे बिल्कुल। इतने सारे शब्द मतलब में यानी कि 10 या 20% के करीब तो ऐसे शब्द थे जो कुछ समझ में नहीं आ रहा बोल क्या रहे हैं। 20% तो ऐसे ही समझ ही नहीं आ रहे। लिखना क्या है इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा था भैया। दो बार और जिसमें मेरा बंधु है, मेरे फ्रेंड का बंधु है। जिसमें तीसरी पारी का समय था 4 बजे से 6 बजे के बीच, जिसमें इन्होंने कॉलेज के अंदर अलग अलग डिवीजन कर रखे थे, जिसमें से दो या तीन डिवीजन को तो छोड़ दिया, बाकी के एक आध डिवीजन उनको अंदर रख रखा। दोबारा टेस्ट चल रहा है उनका अलग से दोबारा टेस्ट चल रहा है, उनको अलग डिक्टेशन दी जा रही है। अभी तक बाहर नहीं आए, 2 घंटे से हम बाहर खड़े हैं। फिर ये 3 बजे से एंट्री चालू होनी थी, 3:30 तक एंट्री स्टार्ट नहीं हुई थी। 2 बार पीसी मेरा बंधु है, 2 बार मेरे फ्रेंड का हुआ है। क्या नाम से बच्चों को आवाज भी साफ नहीं आई है, बहुत प्रॉब्लम हुई है। और अभी भी एक डिक्टेशन अगर 2 बार बोली है उन बंदों को, जो बच्चे अभी भी हैं, तो ये गलत है, क्योंकि मूल डिक्टेशन सिर्फ 1 बार बोली जाती है। और अगर उनको कोई अलग डिक्टेशन बोली गई है अलग मैटर पर, तो वो सही नहीं है। तो पूरी शिफ्ट का ही दोबारा से लो। तीसरी पारी का अलग से, तीसरी पारी का अलग से लीजिए। अगर उसमें दो अलग डिक्टेशन बोली गई है तो अलग से लीजिए। तीसरी पारी में फिर सबका ही एक साथ लेना चाहिए। तीसरी पारी में आधे लड़कों 4 पारियां बना दी, 4 पारियां बना दी, बन चुकी हैं। आधे लड़कों को बाहर निकाल दिया, आधे लड़कों का अभी डिक्टेशन स्किल टेस्ट चल रहा है। बाकी तीसरी पारी का समय था 4 बजे से 6 बजे के 6 बजे तक। अभी 8:30 बज रहे हैं। आधे लड़के एग्जाम के बाहर है, आधे लड़के सेंटर के अंदर चल रहे हैं। अभी भी भीतर एग्जाम चल रही है। ये फिर किस तरह की धांधली है? हमको हमारी जो भी सत्यता है उस पर जांच होनी चाहिए और हमारा स्किल टेस्ट दोबारा से होना चाहिए तीसरी पारी का। बाकी आधों को बाहर कर दिया, आधों को भी अंदर कर रखा। मेरा यही निवेदन राधे मीणा जी से, बेरोजगार महासंघ के अध्यक्ष, उनसे हमारी मांग को उठाई जाए और मजबूती से आगे रखी जाए। और आलोक राज जी से हमारा ये निवेदन है कि हमारे साथ में न्याय किया जाए। ये ऐसा नहीं कि आधे लड़कों का अंदर वो चल रहा है स्किल टेस्ट, आधों को बाहर कर रखा है। उनको अलग डिक्टेशन, हमको अलग डिक्टेशन। हमको भी समस्या हुई थी उसमें, हमको भी समझ में नहीं आ रहे थे शब्द, पर हमको जबरदस्ती बैठा के जबरदस्ती करवा दिया हमारा। ऐसा थोड़ी होता है। अगर दिक्कत आ रही थी तो शिफ्ट ही कैंसिल करनी चाहिए। अगर सर्वर नहीं आ रहे तो पूरी पारी कैंसिल करो। पूरी पारी का जब समस्या आ रही थी तो आधे बच्चों का एग्जाम ले लिया, आधो बच्चों को छोड़ दिया। ये कोई बात नहीं है। पूरी पारी का कैंसिल होना चाहिए था, पूरी पारी का दोबारा से होना चाहिए। आधी पारी को बाहर निकाल दिया, आधी पारी को फिर से ले रहा है। ये क्या मतलब है इसे? इसलिए आज यहाँ सभी धरना दे रहे हैं। इनको वीडियो में दिखा एक बार। और हमारी मांग है दोबारा से हमारी वो स्किल टेस्ट हो थर्ड पारी का। और कुछ बस यही समस्या है हमारी। और जब तक बैठे रहेंगे, जब तक नहीं सुनेंगे, जब तक बिल्कुल वर्ड समझ में नहीं आ रहे थे, क्या बोल रहे क्या नहीं बोल रहे। वॉइस बिल्कुल क्लियर नहीं थी। हम लोगों ने ट्रायल भी 5 बार चलवाया है, उसके बाद फिर इन्होंने एग्जाम लिया है। और उसमें ट्रायल में भी मतलब समझ नहीं आ रहा, तभी तो इन्होंने 5 बार चलवाया है। 3-4 एग्जाम दोबारा होना चाहिए। एग्जाम चल रही है अभी, आधों की एग्जाम चल रही है, आधों की छोड़ा नहीं है। इसी वजह से उन लोगों को दोबारा दिए डिक्टेशन या फिर चेंज करके दिया, कुछ पता नहीं। तीसरी पारी के सभी लड़कों को एक साथ एग्जाम होनी चाहिए, एक साथ छोड़ने चाहिए था, जिसमें आधों को छोड़ दिया और आधों को अभी भी रख रखा है अंदर। ऐसे थोड़ी होता है। आधों को उनकी आधे जो अंदर अभी चल रही है जिनकी स्किल टेस्ट, उनकी अलग डिक्टेशन, हमारी अलग डिक्टेशन। पारी हमारी एक ही है 4 बजे से 6 बजे के बीच में, जिसमें हमको आधों को बाहर निकाल दिया और आधों को अभी भी अंदर दे रहे। समस्या हमको भी हुई थी, क्या उन्हीं को थोड़ी हुई है समस्या? समस्या जो हम जितने बच्चे हैं समझ में हमको भी नहीं आ रहे थे। या तो उसको कैंसिल की जाए थर्ड पारी को और सबको एक साथ दोबारा से स्किल टेस्ट होना चाहिए। इसलिए मेरा बेरोजगार महासंघ के अध्यक्ष राधे मीणा, उससे भी निवेदन है कि हमारी मांग को उठाई जाए और आलोक राज जी तक पहुंचाई जाए। और आलोक राज जी इस बात का समाधान करें और इस बात पर संज्ञान ले, जो भी हमारी समस्या है उनका समाधान करें। इनको दिखाओ और फिर उसके बाद में